एक दवाई है एक्टिया रेसी जिसको जिसको सीडाली कहते हैं ये दवा औरतों के लिए मामूली असर रखने वाली दवाई है बाद लोग इसको तो सिर्फ औरतों की दवा ही समझते हैं पहले तो सबसे इसके ये बात बताने के लायक है कि ये एक्टिया रेसी मौसम दो मुख्तलिफ मुतकबिल दवाओं की बाज नाम से पाई जाती हैं बाहरों से यह ब्रायोनिया के मुशादे है बास पहलुओं से रस्टॉक्स के मुशाबे है। ब्रायोनिया में हरकत से तकलीफ बढ़ती है आराम करने से आराम आता है खबोश लेट रहे इंसान तो उसको आराम आता है रस्टॉक्स में आराम से तकलीफ बढ़ती है और हरकत से आराम आता है लेकिन इब्तदाई हरकत तकलीफ देती है बहरहाल यानी फर्स्ट मूवमेंट में रस्टॉक्स में भी तकलीफ बढ़ेगी लेकिन थोड़ा सा चलने फिरने से जिसमें हल्का हो जाता है में रात को दर्दें भरती रहती हैं और जिस करवट आप लेते हैं कुछ देर के लिए आराम आता है फिर वो दर्द दोबारा शुरू जरूरी उस करवट पर हो दर्द कहीं भी दर्द हो अब करवट बदलेंगे थोड़ा सा आराम फिर करवट बदलेंगे फिर थोड़ा सा आराम फिर करवट बदलेंगे शायद रात जिसमानी बेचैनी जिसको कहते हैं उसको उसका नाम रस्टॉक्स है रेसीमोसा औरतों की चोटी की दवा है जिसमें एक ऐसी खसूसियत है जो दूसरी दवाओं में नहीं मिलती उनको जब महाना तकलीफ होती है औरतों को तो अमूमन जितना खून खुल के जारी हो जाए उतना उनकी तकलीफों को आराम आ जाता है और एक्टिया में खुलने से तकलीफ बढ़ती है और ज़्यादा खुल के अगर महावारी वाक़ हो तो फिर दर्द भी ज़्यादा बढ़ती जाती है और शुरू में भी ज़्यादा और आखिर में ख़त्म होने के बाद फिर तकलीफ़ ज़्यादा ये अगर अलामतें किसी खातून के अंदर पाई जाए तो उनको अमूमन ये दवा बहुत फ़ायदा देगी वजुलमफास भी इसका खास इसके ख़ास किरदार हैं जोड़ों में दर्द हैं हर किस्म की ठंड और नमी से मैंने बताया था आपको आराम पहुंचाती है इंतकाल मर्ज इसमें एक और तरह का है एब्रोटिनम में तो इंतकाल मर्ज जिसम के एक हिस्से से जिसम के दूसरे हिस्से की तरफ है एक्टिया में इंतकाल मर्ज याशूजा में जिसमानी तकलीफों का से जहन की तरफ है अगर किसी बच्ची को खबूसा जो हिस्ट, हिस्टेरियाई मिजाज रखती है हैं या नाजुक मिजाज हैं कोई जिस्मानी तकलीफ अचानक हट जाए या हटा दी जाए और जहनी परेशानी शुरू हो जाए मस दफ़ा गाउट वगैरह का इलाज होता है या सर दर्दी या कोई और चीज़ है जिसको किसी दवा से दबा दिया गया है तो इसकी जहनी तकलीफ़ इस तरह की होगी बच्ची की कि वो खामोश हो जाएगी बात करना छोड़ जाएगी अगर कुछ जोर देंगे तो वो पड़ेगी लेकिन एक दुनिया से बेत्लुक़ सी और अपनी दात में गूंज गुमसुम हो जाए ये एक्टीरिया की खास खासत है जिसको रेसीमोस कहते हैं गम का इस दवा के साथ बहुत ताल्लुक है और गम से जो दिमाग पर असर पड़े वो जिसम में मुंतकिल हों तो इस दवाई का खासा है यानी हर शख्स को सदमे और गम से जिसमानी तकलीफें नहीं होती लेकिन नाजुक मिजाज औरतों में जब सदमा हो तो उनको मैंस्ट्रल तकलीफ़ शुरू हो जाए जा या वजूद वजुलफास और जिसमानी अवारस उसमें इकतिया का भी ख्याल आना चाहिए एक ख़ास इसमें बात यह है कि रस्टॉक्स से मैंने कहा था वो है इसकी मगर एक और तरह से रस्टॉक्स में जिस करवट मरीज रिलेटेड बीमारी का कहीं भी हो वो कुछ देर के लिए आराम फिर दोबारा शुरू फिर करवट बदलें फिर दोबारा शुरू लेकिन जिस करवट लेते है उस पहलू से का कोई ताल्लुक नहीं है लेकिन एक्टीआर ऐसी व्यवसाय का ताल्लुक उस पहलू से है जिस पर दबाव डाला जाता है यहाँ तक कि अगर आप हाथ से भी किसी जगह दबाव डालें तो कांपने लग जाएगी आमतौर तो पर औरतों में होता है मर्दों में भी बाजुआ होता है किसी लेटें तो पट्टे फड़फड़ाने लग जाते हैं अगर दाई तरफ लेटें तो दाई तरफ के पट्टे बाई तरफ बाई तरफ के और पीठ पर लेटे तो पीठ सारी फटकने लग जाती है फिर चेहरों के अजलात में भी फड़कन पाई जाती है ऐसी बीमारी से बाज़ा सारी सारी रात लोग सो नहीं सकते उसमें इसको आपको याद रखना चाहिए बज दफ़ा जहन पर जब असर पड़ता है जो हिस्टोरियाई मिजाज या नाजुक मिजाज लड़कियां हैं उनमें यह दवा काम आती है बज दफ़ा उन पर खौफ तारी हो जाता है यहां तक कि दवा भी इस्तेमाल नहीं करती किसी से जहर ना हो किसी ने कुछ मिला ना दिया हो तो ये वहम आपको बाद और दवाओं में भी मिलता है लेकिन चीज में भी ये वहम मिलता है कि किसी ने किस जहर ना मिला दिया हो मगर इस दवा में बाकी इलामतों के साथ अगर ये अलामत हो तो एक दो खुराकों से ही अल्लाह ताला के तजल से वो बच्ची ठीक हो जाती है उसका वहम और फिक्र दूर हो जाता है ये वसी दवा है इसकी चंद अलामतें मैंने बताई हैं जो मेरे नजदीक अहमियत रखती हैं बहुत एबिनम में मैंने बताया था असाल कब्ज में और कब्ज इस साल में तब्दील हो जाते हैं यह अलामत इसमें भी पाई जाती है और सिमसि फ्यूजा की सर दर्द अमूम डेलों में और नेप ऑफ द नेक गुद्दी में यहाँ ज़्यादा होती है बज दफ़ा आंखें भी पकड़ी जाती हैं और गुद्दी भी पकड़ी जाती है और इतनी दर्द हो जाती है डेलों में कि इधर उधर हिलाने से और घुमाने से भी तकलीफ़ बहुत बढ़ जाती है आमतौर तो पर तो नौब्याता बच्चियों को पहले हमल में मछली हो जाया करती है मछली की शिकायत फोजा या टीयर एसी मोसा इसकी अगर किसी बच्ची में इनामती पाई जाए जैसे मैंने बयान किए हैं मसलन अगर ये पता हो कि उसकी मैंट्रेशन की हिस्ट्री ये है कि खुलकर आता था तो दर्द बढ़ती थी तो उसको चंद खुराकें उसकी मतली में फायदा दे, दे देंगे और जहाँ ये जरूरत इसकी ज़रूरत पड़ेगी वहाँ कोई दूसरी दवा फायदा नहीं देती इसलिए मिजाज शनासी होम्योपैथी में बहुत ज़रूरी है सही मिजाज की दवा हो तो बीमारी का को कोई भी नाम हो वो खुद ब खुद उसको संभाल लेती है